अस्सलाम वालेकुम। तो आज की इस वीडियो में हम लोग रिव्यू और अनबॉक्सिंग करेंगे एक स्पाई कैम की, एक की चेन की, जिसके अंदर एक छोटा सा कैमरा लगा हुआ है। बेसिकली इस तरह का कुछ आप लोग को बॉक्स मिलता है। फ्रंट पर आपको की चेन की पिक्चर दी गई है। बैक पे आप लोग को कुछ इंस्ट्रक्शंस मिल जाती हैं जिस पर बताया गया कि आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। यूज़ करना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन वीडियो में आप लोग को सब चीज़ें बता दूंगा। और ये हमारे पास है की चेन, और क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। मैट ब्लैक कलर मिलता है और पैकिंग भी काफ़ी अच्छी ही है इनकी। तो उसके नीचे आपको एक चार्जिंग केबल मिल जाती है, यूएसबी चार्जिंग केबल, जिसके ज़रिए आप इसको चार्ज कर सकते हैं। और उसके नीचे आ जाएं तो आपको कुछ यहाँ पर गाइड दी गई है। अगर आपको चाइनीज़ लैंग्वेज आती है तो आप पढ़ लीजिए इसको, मुझे तो नहीं आती, मैं इसे स्किप कर देता हूँ इस पार्ट को। और फ्रंट पर आपको छोटा सा कैमरा मिलेगा जैसे कि आप देख सकते हैं, और साथ ही माइक्रोफोन दिया गया है। माइक्रोफोन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पर आप लोग को चार्जिंग पोर्ट मिलता है, और उसके साथ ही SD स्लॉट भी दी गई है। हम यहाँ पर SD स्लॉट इनपुट कर सकते हैं। उसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूँ आप लोगों ने इसको यूज़ कैसे करना है। जिस बटन को अब मैं प्रेस कर रहा हूँ, नीचे वाले बटन को, आप लोगों ने इसको लॉन्ग प्रेस करना है तो लाइट ऑन होके एक बार ब्लिंक होगी, तो समझिए आपका ये की चेन ऑन हो चुका है। पिक्चर कैप्चर करने के लिए आपने ऊपर वाले बटन को एक बार दबाना है, तो लाइट ऑन होके थोड़ी देर के लिए ऑफ होगी, तो आपकी पिक्चर कैप्चर हो जाएगी। जैसे मैंने फिर दबाया है, लाइट ऑफ है और अभी लाइट ऑन हो गई। तो कुछ इस तरह से टाइमिंग थोड़ी ज़्यादा लेता है। अब मैं ऊपर वाले बटन को लॉन्ग प्रेस करता हूँ तो ये लाइट ने 3 बार ब्लिंक किया है और अब लाइट ऑफ हो गई है। अब रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है। रिकॉर्डिंग करने के लिए ऊपर वाले बटन को आप लोगों ने 1 2 3 बार प्रेस करना है और लाइट 3 बार ब्लिंक होगी, तो आप लोग की रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। आप लॉन्ग प्रेस भी कर सकते हैं ऊपर वाले बटन को, लॉन्ग प्रेस से ही रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी। अब 3 बार मैंने से 3 बार क्लिक किया है इस बटन पर, तो लाइट 3 बार ब्लिंक हुई है, तो अब आपकी रिकॉर्डिंग ऑफ हो गई है। अगर फिर भी समझ नहीं आई तो वीडियो को फिर देख लीजिए, काफ़ी आसान है। अगर नहीं समझाए तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं। इसको ऑफ़ करने के लिए आप यहाँ पर नीचे वाले बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो लाइट ऑफ हो जाएगी। मतलब आपकी जो चार्जिंग है, मतलब आपका जो की चेन है वो स्विच ऑफ हो चुका है। इसकी जो बैटरी है वो 2800 mAh की मिलती है। चार्जिंग भी इस काफ़ी अच्छी है, ठीक परफॉर्मेंस देता है। और माइक्रोफोन भी काफ़ी इसका अच्छा है। कैमरा रिजल्ट भी ठीक है, परफॉर्मेंस इसकी ठीक है। तो इतनी प्राइस रेंज में मेरे ख्याल से आप लोग के लिए बेस्ट है। अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो बाय कर सकते हैं। और एंड में मैं यही कहूँगा कि इसकी जो वीडियो रिकॉर्डिंग की फुटेज है वो मैं आपको वीडियो के एंड में दे दूँगा। आप इसकी क्वालिटी को खुद चेक कर सकते हैं, खुद जज कर सकते हैं। और उसके बाद अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद है, इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि फ्यूचर में मैं इस तरह के गैजेट्स की अनबॉक्सिंग लाता रहूँगा। तो मेरे नाम है तलहा जमील, साइनिंग ऑफ, पाकिस्तान जिंदाबाद। लाइट 3 बार ब्लिंक हुई, अब वीडियो बनना स्टार्ट हो चुकी है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे वीडियो बन रही है। इन सब चीज़ों की